हेलो फ्रेंड, वेलकम टू द रेसिपी एपिसोड 3। चलिए रेसिपी को स्टार्ट करती हूँ। मैं रही हूँ ओट्स वेज कटलेट फॉर लंच बॉक्स, किड्स और एडल्ट बोथ। मैं ले रही हूँ 1 कप ओट्स, और ओट्स को हमें ड्राई रोस्ट करना है और ड्राई रोस्ट करके इसे अच्छे से ग्राइंड करके एक पाउडर बना लेना है। मैं ओट्स को ड्राई रोस्ट कर लूँगी। ओट्स को हमें मीडियम टू लो फ्लेम पे अच्छे से ड्राई रोस्ट कर लेना है। मेरे चैनल पे अगर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैंने लिया है फ्रोजन पीस। अगर आपके पास पीस नहीं है तो आप बीन्स ले सकती हैं। मैंने फ्रोजन पीस लिया है और पीस को अब मैं बॉईल कर दूंगी। ये देखिए, ओट्स का मैंने फाइन सा पाउडर बना लिया है। आप लंच बॉक्स के लिए प्रिपरेशन शाम में या रात में करके फ्रीज में रख सकती हैं। देखिए, पीस में बॉईल हो चुके हैं और अब इसे स्ट्रेन कर लेना है। कटलेट बनाने के लिए सबसे पहले मैं लूंगी बोल में 2 बॉयल पोटैटो। मैंने 2 बॉयल पोटैटो को अच्छे से मैश कर लिया था। ऐड करना है हमें कैरेट्स। मैं 2 बड़े चम्मच से ग्रेट करके कैरेट्स ऐड करूंगी। आप अनियन भी ऐड कर सकते हैं। आप प्याज को फाइनली चॉप करके ऐड कर सकती हैं। आप बीन्स को ऐड कर सकती हैं, ऑप्शनल है आपके लिए। और अब मैं इसमें ऐड करूंगी बॉइल्ड पीस, कोरिएंडर लीव्स, इसी भी मैंने फाइनली चॉप करके रखा था। ऐड करूंगी कुछ मसाले, सॉल्ट टू टेस्ट, 1 टीस्पून जीरा पाउडर यानी क्यूमिन पाउडर, थोड़ा सा ए पिंच ऑफ रेड चिली पाउडर। इस बॉक्स बच्चों के लिए है तो मैंने ग्रीन चिली को स्किप किया है। अब आपके लिए है, आपके हस्बैंड के लिए है तो आप इसमें ग्रीन चिली ऐड कर सकती हैं। और अब मैं इसमें ऐड करूंगी 1 टीस्पून गरम मसाला पाउडर और सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है। मेरी रेसिपी अगर पसंद आ रही है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बना रही हूँ हेल्दी और बहुत ज़बरदस्त, खाने में लाजवाब टेस्ट वाला लंच बॉक्स रेसिपी। आज मेरी रेसिपी है ओट्स वेज कटलेट बाइंडिंग। अब मैं ऐड करूंगी ओट्स फ्लावर, जो मैंने ओट्स का पाउडर बनाया था ग्राइंड करके। इसे अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। 2 टेबलस्पून ऑफ वाटर यानी पानी थोड़े से हमें ऐड कर लेना है, 2 चम्मच बाइंडिंग के लिए। एक अच्छा सा हमें सभी का डो बना लेना है। चलिए अब इसके कटलेट बनाती हूँ मैं इस तरह से ले लेना है। ये देखिए कितना अच्छा सा ये बाइंड हो जा रहा है। इस तरह से मैं शेप दे रही हूँ इसके। आप चाहें तो टिक्की का शेप या कोई सा भी शेप दे सकती हैं। इसी तरह से मैं सारे कटलेट्स बना लूंगी। लंच बॉक्स के लिए मैंने कटलेट बना लिया है और अब इसे फ्राई करेंगे। आप कटलेट का शेप दे करके भी फ्रीज में स्टोर करके रख सकते हैं और बस मॉर्निंग में उठे झटपट से इसे फ्राई करके लंच बॉक्स पैक कर दें। कटलेट को फ्राई करने के लिए हमें ले लेना है एक तवा। तवे में मैं थोड़े से सरसों का तेल यानी मस्टर्ड ऑयल डालूंगी। तेल को हमें इस तरह से फैला लेना है अच्छे से। तेल गर्म हो चुका है और अब इसे फ्लिप कर लेना है। इस तरह से हमें अच्छे से गोल्डन फ्राई कर लेना है। मैं लो फ्लेम पे इसे अच्छे से फ्राई कर रही हूँ। मेरी रेसिपी अगर पसंद आ रही है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और ये लंच बॉक्स बेस्ट इसलिए है क्योंकि आप इसकी प्रिपरेशन एक दिन पहले करके फ्रिज में स्टोर करके रख दें। अच्छे से गोल्डन हो चुके हैं, गोल्डन फ्राई हो चुके हैं। फ्लेम को करूंगी मैं ऑफ और पैक करूंगी लंच बॉक्स। चलिए पैक करते हैं लंच बॉक्स। दे रही हूँ बच्चों को आज क्यूकम्बर यानी खीरा। मैंने अपने बच्चों का लंच बॉक्स रेडी कर लिया और आपने। थैंक यू फॉर वॉचिंग।